हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आज मैं आप लोगों के साथ अपना स्नेक प्लांट शेयर कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छी ग्रोथ इसकी मेरे पास हो रही है। और ये जो स्नेक प्लांट है पप्स भी निकालता है और बहुत ही आसान तरीके से मल्टीप्लाई होता है ये। और तकरीबन ये बहुत इसकी ग्रोथ तो बहुत स्लो होती है, लेकिन ये पब्स जो है बहुत तेज़ी से निकालता है और बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से ये मल्टीप्लाई भी होता रहता है।